हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सबसे शेयर करने वाली हूँ प्याज की रेसिपी। ये सिरके वाली प्याज आज मैं आपको बताऊंगी कैसे बनाना है। जब भी हम होटल्स वगैरह में जाते हैं तो अक्सर ये प्याज हमें सर्व की जाती है और ज़्यादातर लोग रहते हैं जिनको ये पसंद आता है। जब मैंने फ़र्स्ट टाइम इसको खाया था मुझे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा था और मैंने सोचा ये कैसे बनता है, तो मैंने बहुत सर्च के बाद इस रेसिपी को पाया। तो मैंने सोचा कि आपसे भी इस रेसिपी को शेयर करनी चाहिए क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। तो चलिए फटाफट इसको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे देखिए चुकंदर लिया है और उसको मैंने छील लिया है। अब इसको मैं इस तरह से कट कर लूँगी। इस तरह से पतले पतले स्लाइसेस में हमें इसको काट लेना है। और मैंने यहाँ पे 1 इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, इसको भी मैंने छील लिया है और इसको भी अब मैं इस तरह से देखिए पतले पतले स्लाइसेस में काट लूँगी। और 6 से 7 मैंने यहाँ पे लिया है हरी मिर्च। आप हरी मिर्च कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। वैसे ये तीखी नहीं लगती है खाने में, जब इसको आप सिरके में डाल देंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने लगती है। मतलब तीखा भी लगता है, खट्टा भी लगता है और मीठा भी लगता है। तो अब हम प्याज में कट्स लगाएंगे। देखिए इस तरह से हमें प्याज में कट्स लगा लेना है ताकि जो जितना भी चीज़ का स्वाद रहे वो सब प्याज के अंदर तक चला जाए। तो प्याज में मैंने कट लगा लिया है। अब मैंने यहाँ पे एक सॉस पैन लिया है और उसमें मैं डालूँगी 2 गिलास पानी। गिलास की साइज़ आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कितना बड़ा लिया है। और अब डालेंगे इसमें हम काली मिर्च के कुछ दाने और डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे 2 चम्मच चीनी मतलब शुगर और 4 लौंग डालूँगी मैं यहाँ पे। और अब इसमें मैं डाल दूँगी चुकंदर जो मैंने कट करके पतले स्लाइसेस में रखा था। ये प्रोसेस इसलिए किया जाता है ताकि चुकंदर का कलर भी पानी में आ जाए और जितने भी हमने मसाले इंग्रेडिएंट ऐड किए हैं उनका भी टेस्ट पानी में आ जाए। ज़्यादा देर हमें इसे नहीं उबालना रहता है। तो देखिए मैंने इसको उबाल लिया है अच्छी तरीके से और इसका जो भी हमने इंग्रेडिएंट डाला था और चुकंदर सबका फ्लेवर पानी में आ चुका है। अब इसे ठंडा होने देंगे। तो कम्प्लीटली ठंडा होने के बाद मैं अब इसको इस बॉटल में डाल दे रही हूँ और सारे इंग्रेडिएंट को भी डाल देना है। साथ ही साथ मैं अब इसमें प्याज डाल दे रही हूँ। जितना प्याज आएगा मैं उतना ही प्याज डालूँगी और उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी अदरक और हरी मिर्च। आपने ध्यान दिया होगा मैंने उसको उबाला नहीं है, उसको डायरेक्ट कच्चा ही इसमें डाला है। तो देखिए प्याज को मैंने डाल लिया है और थोड़ा सा मैंने पानी को डाला था। पूरा पानी मैंने नहीं डाला है क्योंकि मुझे इसमें जगह रखना था सिरका डालने के लिए, क्योंकि उसी से खट्टापन आएगा। तो मैंने 1 छोटा ग्लास से सिरका डाला है और देखिए इतना पानी बचा है। बहुत ज़्यादा पानी नहीं बचा, सिर्फ इतना ही पानी बचा है। और अब हम इसको 24 घंटे के लिए तकरीबन ऐसे ही रहने देंगे ताकि सारा फ्लेवर प्याज में आ जाए। तो 24 घंटा हो चुका है। ये देखिए प्याज में इसका फ्लेवर आ गया है। जैसे जैसे थोड़ा दिन बीतेगा, मतलब 2-3 दिन 4 दिन होगा, वैसे प्याज में और भी इसके फ्लेवर्स आते जाएंगे। अब मैं आपको एक पीस निकाल के दिखाती हूँ। इस प्याज को तकरीबन आप 1 महीने तक तो आराम से खा ही सकते हैं। इसके साथ आपको किसी भी सब्जी वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन चॉइस आपकी है, आप जैसे खाना चाहें वैसे खा सकते हैं। मैं आपको इसे खोलकर भी दिखाती हूँ। देखिए अंदर तक सारे फ्लेवर प्याज में घुस चुके हैं। देखिए अंदर तक ये पिंक हो चुका है। तो मेरी ये रेसिपी बनके तैयार है। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो अगर पसंद आई होगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और लाइक और शेयर भी करिएगा इस वीडियो को। जल्दी मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय।